मतलब पूरा घोंसला एक नेचुरल पेस्ट कंट्रोल जोन बन जाता है। और सबसे हैरानी की बात, जब ये पत्तियां सूख जाती हैं और इनका असर कम होने लगता है, तो हॉक दोबारा ताजी पत्तियां लाकर बदल देता है। मतलब इसे पता है कि ताजी पत्ती ज्यादा असरदार है और सूखी कम। और सिर्फ तंबाकू ही नहीं, हॉक्स कई बार नीम जैसे कड़वे पौधों की पत्तियां, लैवेंडर जैसी तेज खुशबू वाली जड़ी बूटियां भी लाते हैं। जो भी पत्ती तेज गंध वाली हो और कीड़ों को भगाने में काम करे, हॉक उसे पहचानता है। मतलब ये पक्षी सिर्फ शिकारी नहीं है, ये नेचर का केमिस्ट है, ये अपने बच्चों का डॉक्टर है।